अस्सलाम वालेकुम जी मेरे तमाम दोस्तों को, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज भाइयों को लाइव पट्ठे दिखाने लगा माशाल्लाह से। ये तकरीबन 30 से 40 पट्ठे हमारे पास इंपोर्टेड पट्ठे हैं माशाल्लाह, सुपर क्वालिटी के। तो ये उन भाइयों के लिए जो भाई कहते हैं कि जनाब हमें अगले सीज़न के लिए पट्ठे चाहिए, तो ये माशाल्लाह 8-8 महीने के पट्ठे और बड़े ही अच्छी क्वालिटी के माशाल्लाह सुपर क्वालिटी के ये पट्ठे हैं। मैंने कहा आज भाइयों को लाइव ही दिखाते हैं माशाल्लाह से। बहुत म्यारी और आउट क्लास मजबूतियों में एंड और बहुत ही खूबसूरत। तो ये आप चेक कर ले माशाल्लाह, लाइव वीडियो बन रही। सुभान अल्लाह माशाल्लाह, ज़रूर बोलिएगा सारे भाइयों को बहुत शुक्रिया। कोई भी चीज़ चाहिए हो तो रब्ता कर सकते हैं। सारे भाइयों को बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आज जी 14 तारीख, फ्रेश वीडियो माशाल्लाह, हफ्ते का दिन, कमाल कमाल माशाल्लाह। ये देखें होम ब्रीड